नमस्कार, आप देख रहे हैं बागडोगरा, आपके साथ मैं हूं सुनील। और ये देखिए, ये क्या भाई, वो लड़की को तूने गिरा दिया। ओए ये क्या? अभी अभी आपने देखा यहाँ पे कि लड़की को रोकने के दौरान लड़की को गिरा दिया। यहाँ पे लड़की को चोटें आई है। भाई नहीं, तुम बैठो बैठो, उसको बिठाओ, उसको बिठाओ। अभी अभी जो तस्वीरें देख रहे हैं कि जहाँ पे बाइक को जैसे